तो गाइस यार हम इंडियंस जो है जुगाड़ बनाने के अंदर वर्ल्ड फेमस है, क्योंकि हम बहुत सारी ऐसी चीजें जो कि इम्पॉसिबल दिखाई देती है उन्हें सिर्फ देसी जुगाड़ बना के ही पूरा कर लेते हैं। तो चलो यार हम भी बनाते हैं एक ऐसा जुगाड़, और जुगाड़ करके बनाते हैं एक बोट जो कि पानी के ऊपर तैर सके। तो गाइस यार इस जुगाड़ को बनाने के लिए हमने सिंपली कुछ इस तरीके का जुगाड़ बनाया। तो गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर है एक लोहे का फ्रेम, इसके ऊपर हमने लगा रखी है सिंपली एक प्लास्टिक की कुर्सी, और यहाँ पर है कुछ इस तरीके के बैंड। तो ये किस काम में आएंगे ये आपको थोड़ी देर में पता चलेगा। तो कुल मिला के इस तरीके के यहाँ पर दो जुगाड़ है और दोनों पर ही कुर्सियां हैं। तो गाइस इससे पानी पर तैराने के लिए हम इस्तेमाल में लेंगे इन बड़े वाले पीवीसी पाइप्स का। तो गाइस यार ये सच में काफी बड़े पाइप हैं, और गाइस इनके मुंह को बंद करने के लिए ताकि इनके अंदर पानी ना घुस सके हमने सिंपली इन पाइप्स के ऊपर लगा दिया है इस ढक्कन को और उसे चिपका दिया है पीवीसी ग्लू की मदद से, और साथ ही साथ हमने इसके ऊपर MCB भी लगा दी है, MCL ही कहते हैं ना इसे, हाँ ये लगा दी है ताकि इसके अंदर पानी घुसने की कोई भी संभावना ना हो सके। तो गाइस यार कुल मिला के इस तरीके के हमारे पास यहाँ पर 4 पाइप्स है। ऑलराइट गाइस तो चलो बनाते हैं इस बोट को, I mean जुगाड़ू बोट को। हमारे तो खून में ही टाइटेनियम है, आप ऐसा कुछ भी घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा। राइट गाइस तो यार है ना काफी सिंपल, देखा 2 मिनट के अंदर हमारी बोट तैयार हो गई। बस अब इसे सिक्योर करने के लिए हमें सिंपली इन पाइप्स को इस फ्रेम के साथ में रस्सियों से बांधना होगा, और फिर तैयार है हमारी बोट। अपने कितने कम समय में तैयार हो गई हमारी जुगाड़ू बोट। मस्त है ना, देखो आराम से बैठ गए, और हमने इसके लिए 2 चप्पू भी बना रखे हैं। तो चलो यार इसका रियल टेस्ट लेते हैं, इसे पानी में कूदा कर कि ये सच में तैर पाती है या फिर नहीं। बैंग। गाइस यार इस तरीके से तो इसमें काफी वजन है यार, सच में लोहे का फ्रेम और पाइप, सच में इसमें बहुत वजन है। तो चलो अभी से पानी में डालते हैं। तो गाइस बोट तो आराम से तैर रही है, चलो इस पे बैठते हैं। तो गाइस यार ये 2 जनों की बैठ है, तू भी बैठ जाओ। ऑलराइट गाइस तो हम 2 जने बैठ चुके हैं और अभी तक ये तैर रही है। तो चलो इसको आगे बढ़ाते हैं। चप्पू ले आ भाई, हाथों से चलाए, अरे हाथों से चल रही है। अबे चप्पू तो दे यार, ले भाई चप्पू पकड़। चलो अब इसे चलाते हैं, ये बीच में चलो, बीच में बराबर। इस बोट का सबसे ज्यादा फायदा ये है कि हम इसके ऊपर चल सकते हैं। अब देखा ना कि मैं पहले पीछे था और अब मैं आगे वाली सीट पे हूँ, और इसे हम बिना चप्पू के सिंपली अपने पैरों की मदद से भी चला सकते हैं। इसी साइकिल की तरह है ना, मस्त यार। और इस पे 2 जने बैठ सकते हैं, तो किसी एक को थकान भी नहीं होती है। हिट द लाइक बटन फॉर दिस देसी जुगाड़, क्योंकि यार सिंपल है, सस्ता है और काफी मजेदार भी है। ऑलराइट गाइस तो चलो यार मेरे को तैरना नहीं आता है, लेकिन हमारे पास ये बोट है और लाइफ गार्ड भी है जो कि मेरी जान बचा सकते हैं। तो चलो यार आज पानी के अंदर कूद ही जाते हैं बिना ट्यूब के, और फिर देखते हैं कि क्या आता है। ऐसी बात नहीं है, थोड़ा बहुत तैरना आता है, लेकिन चलो हो जाए फिर। ऑलराइट चलो कूदते हैं।
गाइस यकीन मानिए कि मुझे सच में तैरना नहीं आता है और यहाँ से पानी बहुत ही ज्यादा गहरा है। ओए बचा लेना सालो। आजा ऑलराइट ऑलराइट। कम ऑन। अब कहाँ गया? अरे निकल गया। अरे छोड़। अबे मैं रुक नहीं पा रहा, एक जगह रुक जा, जहाज के पास जाने दे। बाबा की मस्ती डेले तेरी डेले। ये मैं भी बैठता हूँ इस पे। पलट जाएगी यार। ऑलराइट गाइस, तो बैलेंस जरूरी होता है लाइफ में भी और बोट में भी, पानी के अंदर भी। ऑलराइट गाइस, थक गया यार। पक्का झुका होगी आज तो। ऑलराइट गाइस, यार आज के लिए बस इतना ही। कमाल की जहाज थी, पानी में तैर के मजा आ गया। आपको ये मजा आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद उस घंटी बटन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपके इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।